नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल उत्तराखंड एग्ज़ाम गुरु में। उत्तराखंड एग्ज़ाम गुरु में आज हम अकाउंटेंट का जो एग्ज़ाम हुआ था, असिस्टेंट अकाउंटेंट जो यूकेपीएससी ने करवाया था, उसके बारे में बड़ी अपडेट लेके आ रहे हैं। और सभी लोगों को इस एग्ज़ाम के रिजल्ट का बेसब्री से इंतज़ार है। तो उसी क्रम में एक अपडेट जो आई है 4 अक्टूबर 2023 की, उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की ओर से, आप देख सकते हैं, कार्यालय ज्ञाप है। इसमें हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर की गई थी कुमारी संगीता बनाम राज्य में, जिसका निर्णय 21/9/2023 को आया है। इस निर्णय के अनुपालन में सहायक लेखाकार परीक्षा 2022 के अंतर्गत इन मोहतरमा को, जिन्होंने ये रिट फाइल की थी, इनको 5 अक्टूबर को यानी कि आज 9:30 में आयोग कार्यालय में इनका जो टाइपिंग टेस्ट होगा वो किया जाएगा। तो इस टाइपिंग टेस्ट के बाद ही रिजल्ट आ पाएगा। उम्मीद हमने ये की थी कि 10 अक्टूबर तक जो है असिस्टेंट अकाउंटेंट का रिजल्ट आयोग निकाल देगा, लेकिन इस परीक्षा के बाद शायद कोई देर हो, तो अक्टूबर 15 तक तो रिजल्ट आ ही जाना चाहिए, ऐसी हम उम्मीद करते हैं। और ऐसी आयोग की भी एक वो है मंशा है कि जल्द से जल्द रिजल्ट निकाला जाए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। सभी अभ्यर्थियों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद।